नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो इस वीडियो में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं विज्ञान से संबंधित 12 महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में। तो दोस्तों जो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये 12 महत्वपूर्ण क्वेश्चन हर बार जो है रेलवे की परीक्षाओं में रिपीट होते रहते हैं दोस्तों। तो आपके लिए ये क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो जो है दोस्तों ध्यान से देखिएगा और अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, क्रिस्कोग्राफ का आविष्कार किसने किया था? तो क्रिस्कोग्राफ का आविष्कार किया था दोस्तों जेसी बॉस ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी, जेसी बॉस ने। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, क्रिस्कोग्राफ में जो है पेड़ से संबंधित वृद्धि के बारे में अध्ययन किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्रिस्कोग्राफ। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, आइंस्टीन को निम्न में से किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो आपको बताना है दोस्तों कि आइंस्टीन को इनमें से किस सिद्धांत के लिए जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो मैं यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था दोस्तों प्रकाश विद्युत सिद्धांत के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्तर क्रमांक 2। तो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारे, रेडियोधर्मिता नापी जाती है। इसमें आपको बताना है दोस्तों कि रेडियोधर्मिता किससे नापी जाती है। यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिया गया है, आपको इसमें बताना है कि रेडियोधर्मिता किससे नापी जाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों गीगर मूलर काउंटर, उत्तर क्रमांक 3। जो रेडियोधर्मिता है दोस्तों वो गीगर मूलर काउंटर से नापा जाता है। आज का अगला क्वेश्चन है दोस्तों चौथे नंबर पर, संचार में प्रयुक्त फाइबर ऑप्टिकल केबल किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह कार्य करता है दोस्तों प्रकाश के पूर्ण आवर्तिक परावर्तन पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 3। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा 5वें नंबर पर दोस्तों, जब किसी शेविंग ब्रश को पानी से निकाला जाता है तो उसके बाल आपस में किस कारण चिपक जाते हैं? ये चिपक जाते हैं दोस्तों पृष्ठ तनाव के कारण। इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर क्रमांक 2, पृष्ठ तनाव। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा 6वें नंबर पर, ऊष्मा का सर्वोत्तम एवं निम्नतम चालक कौन सा है? आपको पता है दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाता है दोस्तों चांदी एवं सीसा। चांदी जो है दोस्तों ऊष्मा का सर्वोत्तम एवं सीसा जो है दोस्तों ऊष्मा का निम्नतम चालक है। तो बढ़ते हैं एक बार फिर से अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है 7वें नंबर पर दोस्तों, लॉ ऑफ फ्लोटिंग किस सिद्धांत पर, मतलब लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत किसने दिया था? इसका राइट आंसर होता है दोस्तों लॉ ऑफ फ्लोटिंग जो है आर्किमिडीज द्वारा दिया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चौथा नंबर, आर्किमिडीज। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे यहाँ पर 8वें नंबर पर, सापेक्ष आर्द्रता किससे नापी जाती है? तो सापेक्ष आर्द्रता किससे नापी जाती है दोस्तों आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। और मैं अगर बता देना चाहता हूं दोस्तों, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और वीडियो हेल्पफुल लग रही है, अच्छी लग रही है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो सापेक्ष आर्द्रता जो है दोस्तों नापी जाती है हाइग्रोमीटर से। हाइग्रोमीटर द्वारा दोस्तों सापेक्ष आर्द्रता नापी जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा 9वें नंबर पर, केल्विन मान में शरीर का सामान्य तापक्रम कितना होता है? आपको पता ही होगा दोस्तों, जो है सेल्सियस में होता है 37 डिग्री सेल्सियस, और फ़ारेनहाइट में होता है दोस्तों 98.6 फ़ारेनहाइट, और केल्विन में है जो है दोस्तों 310 केल्विन होता है शरीर का तापमान, सामान्य तापक्रम। 9वें नंबर का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दूसरा क्रमांक। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे दोस्तों 10वें नंबर पर, समस्थानिक गुण होते हैं। इसमें आपको बताना है दोस्तों समस्थानिक जो है किसके गुण होते हैं? तो समस्थानिक जो है दोस्तों तत्वों के गुण होते हैं। इसका राइट आंसर होगा उत्तर क्रमांक 1, तत्वों के। बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, नाभिक आकार होता है। इसमें आपको बताना है कि नाभिक आकार कितना होता है। तो नाभिक आकार होता है जो है दोस्तों 10⁻15 होता है नाभिक का आकार। तो इसमें जो है ऑप्शन नहीं दिया है, तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों इनमें से कोई नहीं, चौथा नंबर। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं 12वें नंबर पर। और जो है अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, मनुष्य की आँख की रेटिना की तुलना कैमरे के किस भाग से की जाती है? तो इसका सही उत्तर होता है दोस्तों जो है मनुष्य की रेटिना, जहाँ पर जो है प्रतिबिंब बनता है किसी वस्तु का, तो उसकी तुलना की जाती है दोस्तों फोटोग्राफी के लिए उपयोग में लाया गया कैमरे में जो फिल्म होता है उससे इसकी तुलना की जाती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों उत्तर क्रमांक 1, फिल्म। तो आज की यह वीडियो कैसी लगी दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।